तो भाई लोग आज मैं ट्राई करने वाला हूँ इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D के कुछ ऐसे चीट कोड्स जो मेरे को आप लोगों ने कमेंट करके बताए थे, जिसमें न्यू ट्रेन को ऐड करने का भी चीट कोड है। तो चलो देखते हैं क्या ये चीट कोड रियल है या फिर फेक। तो सबसे पहले इन बाइक का कहना है 4x0 डायल करने से आती है पापा की परियों की स्कूटी। सच में ऐसा है क्या? चलो ट्राई करके देखते हैं। तो यहाँ मैंने चीट कोड डाल दिया है। सच में आ चुकी है पापा की परियों की स्कूटी। अरे वाह, ये चीट कोड तो 100% रियल है। नेक्स्ट अगर 4000 डायल करोगे तो आ जाएगी पोर्श कार, जो है हमारी औकात से बाहर। लेकिन लेट्स ट्राई क्या होता